शादी पर नोटों की बरसात, दूल्हा के भाइयों, दोस्तों और रिश्तेदारों ने लाखों रुपए निछावर कर दिए। धबलीवाला मैरिज हॉल में वजीरपुर कंधाला से आई बारात ने नोटों की बरसात कर दी। नोटों की बरसात से आसमान छुप गया, लूटने वाले कम पड़ गए। बारातियों ने 100, 500 और 1000 के नोट दिल खोलकर निछावर किए। धबलीवाला मैरिज हॉल आने वाली बारात वजीरपुर कंधाला की कारोबारी शख्सियत के बेटे की थी। शादी में दूल्हा के भाई, दोस्तों, रिश्तेदारों ने नोट कागजों की तरह फिजा में उड़ाए। दूल्हा के भाई बैरून मुल्क और वालिद मुल्क में कारोबारी शख्सियत हैं।